Hi everyone. So in this video we'll be discussing sources of Hindu law. We have covered three ancient sources that were Shruti, Smriti and Commentaries Digest. And in this particular video we'll be discussing customs and usages. And in the next one we'll be discussing modern sources. And so this is how our sources of Hindu law will get complete. Okay, so let's start the customs and usages. Alright, yes, so custom क्या है? Custom basically बोले तो प्रथा है एक, ठीक है, हिंदी में बोलते हैं कि प्रथा या प्रथाएं जो चली आ रही है हमारे इंडिया के अंदर, हमारे ट्रेडिशन कल्चर के अंदर, तो वही कस्टम्स होते हैं. कस्टम इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ हिंदू लॉ. जितने भी हमारे सोर्सेज है उसमें ये सबसे इम्पॉर्टेंट कंसिडर किया जाता है. Most of the Hindu law is based on the customs and practices followed by the people all across the country. See, जो हमारा majority Hindu law जो है वो हमारा customs और जो usages है उसी पर ही based है, और उसी को follow करके जितने भी लोग हैं हमारे all over India वो हमारे tradition को, हमारे culture को represent करते हैं, उसको follow up करते हैं, ठीक है. So the customs are the main lead for being the source of Hindu law, right? Now, according to Narad Smriti, it says that customs are powerful, they are above the religion. Narad Smriti ka kya kehna hai ki jo custom hai wo sabse zyada powerful hai, theek hai, and even ek stage ye hai ki custom jo hai wo religion se bhi upar consider kiye jaate hai. To aap dekh sakte hain custom ki kitni zyada importance hamare purane scriptures mein, smritis mein show ki gayi hai, right? Now, what is usage? A usage is a repetition of act. It is a practice or rule of conduct established in a particular community, locality or trade by long usage and obligatory on those within its scope. Usage, repetition of act. मतलब कोई चीज़ अगर हम करते हैं, करते रहते हैं, तो उस चीज़ जो repetition जो हम करते हैं, that is called usage. For example, हम लोग मॉर्निंग में, हमारे हिंदू फैमिलीज़ में रोज़ मॉर्निंग में उठ के पूजा की जाती है, ठीक है, आफ्टर टेकिंग द बाथ. तो वो हम रेपिटेशनली कर रहे हैं तो वो एक यूजेज बन गया है, ठीक है. इट्स जस्ट एन एग्जांपल आई एम गिविंग. सो इट्स अ प्रैक्टिस और रूल ऑफ कंडक्ट, जो हम चीज़ें करते हैं अपनी लाइफ में, ठीक है, और उसको डेली बेस पर रेपिटेशनली लेते हैं तो उसको यूजेज कंसिडर कर लिया जाता है. तो बहुत से ऐसे क्या नाम है, पर्सनल लेवल पर नहीं, वाइड लेवल पर बहुत सारे यूजेजेस होते हैं जिसको हम ऐसी प्रैक्टिसेस होती है जिन्हें हम यूजेज कंसिडर करते हैं, ठीक है. और ये जो यूजेज है वो कम्युनिटी, लोकेलिटी और ट्रेड के हिसाब से अलग अलग वैरी करती है, ठीक है. सबकी पर्टिकुलर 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 होती है. एंड अगर किसी पर्टिकुलर लोकेलिटी से, कम्युनिटी से अगर कोई पर्सन ज्वाइन है तो इट इज़ ऑब्लिगेटरी कि उसको वो परफॉर्म करना होगा, ठीक है. सो दिस वॉज वॉट इज कस्टम एंड वॉट इज यूजेज. नाउ देर आर सर्टेन रिक्वायरमेंट्स फॉर अ कस्टम टू बी वैलिड. लाइक how can we say that this particular custom is a valid? So there, let's see what are the requirements. The very first is custom should be ancient. मतलब जितना ज़्यादा पुराना custom होगा वो valid consider किया जाएगा. अभी कितना पुराना उसकी कोई एक time limit होनी चाहिए ना. So it is necessary that a custom should be ancient. By ancient it means that it should be observed for a long time. And how much long time? The time of 40 years has been determined to be ancient enough. पुराने जितने लोगों ने इसकी स्टडी की होगी तो एक एक फिक्स कर दिया एक टाइम पीरियड कि 40 ईयर्स के टाइम पीरियड से अगर कोई कस्टम प्रेवेल हो रहा है या कोई प्रथा चली आ रही है तो हम उसको वैलिड कस्टम कंसिडर करेंगे, राइट. द नेक्स्ट इज कस्टम शुड बी कंटिन्यूड. इट इज़ इम्पॉर्टेंट दैट अ कस्टम इज बींग फॉलोड कंटिन्यूसली एंड हैज़ नॉट बीन अबंडन. However, if there is a breach of custom in a particular instance, it cannot be said that the custom is destroyed because it may continue to be application thereafter. Ancient होने के साथ साथ एक custom का continuous होना भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है. ऐसा नहीं है कि मतलब एक बार ही follow कर लिया, एक बार ही उसको accept कर लिया, ठीक है, और हम कह रहे हैं कि that is a custom है, that is a valid custom. So no, it is not there. ठीक है, वो कंटिन्यूस होना चाहिए, हम उसको कंटिन्यूस फॉलो करते रहेंगे टाइम बीइंग, ठीक है. और इसके अलावा एक चीज़ और, अगर कोई कस्टम एक पर्टिकुलर पॉइंट पे ब्रीच हो जाता है या हम उसको फॉलो नहीं कर पाते हैं, ठीक है, तो उसका मतलब ये नहीं है कि वो पर्टिकुलर कस्टम डिस्ट्रॉय हो गया, ठीक है. वो सिर्फ ब्रीच हुआ है, वो एक पॉइंट ऑफ टाइम के लिए रुका है, फिर से उसको कंटिन्यूएशन में लाया जा सकता है, राइट. थर्ड कस्टम इज दैट द कस्टम शुड बी सर्टेन.
इट इज़ नेसेसरी टू प्रूव दैट अ कस्टम इज सर्टेन एंड इन ऑर्डर टू मेक अ कस्टम डेफिनेट एंड सर्टेन यूनिवर्सलिटी इन ऑब्जर्वेंस इज एब्सोल्यूट नेसेसरी. एनी अमाउंट ऑफ वेगनेस एनी अमाउंट ऑफ अनक्लैरिटी विल कॉज कन्फ्यूजन एंड दस द कस्टम विल बी इनवैलिड. ये बोल रहे कि कस्टम के वैलिड होने के लिए ज़रूरी है कि वो सर्टेन हो, ठीक है. देर शुड बी सर्टेनिटी, किस तरह की अनक्लैरिटी नहीं होनी चाहिए, किस तरह की अनक्लियरनेस नहीं होनी चाहिए. जो भी कस्टम है वो, जो लोग उसको फॉलो कर रहे हैं वो उसको समझ पाए. दे मस्ट नो व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ दिस कस्टम, व्हाट इज़ द हिस्ट्री ऑफ दिस कस्टम एंड व्हाट इज़ द इफेक्ट ऑफ दिस कस्टम, ठीक है. तो दे मस्ट नो एंड फॉर हैविंग द सर्टेनिटी और डेफिनेटनेस इन द कस्टम इट इज़ नेसेसरी दैट द पर्टिकुलर कस्टम शुड बी यूनिवर्सल इन नेचर, ठीक है. यूनिवर्सलिटी उसकी होनी ज़रूरी है, क्योंकि अगर किसी भी तरह की अनक्लियरेंस होगी तो कन्फ्यूजन होगा, और कन्फ्यूजन होगा तो फाइनली वो कस्टम की एक प्रॉपर्निटी नहीं रहेगी और फाइनली वो एक इनवैलिड कंसिडर कर दिया जाएगा, ठीक है. नाउ फोर्थ इज कस्टम शुड बी रीजनेबल. देर मस्ट बी रीजनेबलनेस इन फेयरनेस इन द कस्टम. वॉट इज रीजनेबल एंड वॉट इज अनरीजनेबल इज अ मैटर ऑफ सोशल वैल्यू, सो इट मे डिफर फ्रॉम टाइम टू टाइम एंड प्लेस टू प्लेस. तो ज़रूरी है एक कस्टम के अंदर रीजनेबिलिटी होना, ठीक है. देर मस्ट बी रीजन बिहाइंड एवरी पर्टिकुलर कस्टम कि ये कस्टम क्यों है, ठीक है. रीजनेबिलिटी होनी चाहिए और फेयरनेस होनी चाहिए कि देर शुड बी नो एनी सॉर्ट ऑफ बायसनेस, एनी सॉर्ट ऑफ अनफेयरनेस और डिस्क्रिमिनेशन इन एनी कस्टम, राइट. नाउ व्हाट इज रीजनेबल एंड व्हाट इज अनरीजनेबल, हाउ वील जज इट. सो इट इज़ अ मैटर ऑफ सोशल वैल्यू, इट डिफर्स, ठीक है. ऐसा नहीं है कि किसी पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट में, किसी लीगल डॉक्यूमेंट में मेंशन है कि किस तरह का कस्टम रीजनेबल होगा, किस तरह का नॉन रीजनेबल होगा. ये सोशल वैल्यूज पे डिपेंड करता है और ये टाइम टू टाइम और प्लेस टू प्लेस वेरी करता है, ठीक है. नाउ फिफ्थ इज द कस्टम शुड बी मॉरल. द कस्टम विच इज इमोरल इज वॉइड, सो इट शुड नॉट बी मॉरली रॉन्ग. फॉर एग्जाम्पल, अ कस्टम टू मैरी वंस ग्रैंड डॉटर हैज बीन इनवैलिड. एक कस्टम जो होता है एक सोसाइटी के लोग उसको फॉलो करते हैं, राइट. तो कस्टम अगर कोई इमोरलिटी क्रिएट करता है या कोई इमोरल साइंस प्रोवाइड करता है सोसाइटी के अंदर, तो वो क्लियर कट वॉइड होगा, ठीक है. इट शुड बी मॉरल, इट शुड बी इन द फेवर, हम नेक्स्ट पॉइंट पढ़ेंगे, इट शुड बी इन द फेवर ऑफ पब्लिक पॉलिसी. तो इससे कनेक्टेड हो जाता है. एक कस्टम प्रिवेल करता था पहले, अब वो इनवैलिड हो गया है. द कस्टम टू मैरी वंस ग्रैंड डॉटर, सो इट्स इनवैलिड कस्टम, ठीक है. ये इनवैलिड है क्योंकि इमोरलिटी क्रिएट करता है सोसाइटी के अंदर. नाउ सिक्स्थ इज द कस्टम शुड बी इन द फेवर ऑफ द पब्लिक पॉलिसी. वही मैंने बोला कि जो कस्टम्स हैं ये सोसाइटी के लोग इसको फॉलो करते हैं, ठीक है, या उसको अपनी प्रैक्टिस में लेते हैं, तो वो पब्लिक पॉलिसी में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट केस लॉ है दैट आई कोटेड एंड आप लोग भी अपने आंसर में मेंशन करिएगा. दैट इज़ द केस लॉ मथुरा वर्सेस ईजा. अ कस्टम अमंग डांसिंग वुमेन परमिटिंग देम टू अडॉप्ट वन और मोर गर्ल्स वॉज हेल्ड टू बी वॉइड बिकॉज इट वॉज अगेंस्ट द पब्लिक पॉलिसी. इस केस में क्या हेल्ड किया गया था, जो डांसिंग वुमेन्स होती हैं पहले के टाइम में उनको परमिशन था कि वो एक से ज़्यादा गर्ल चाइल्ड को अडॉप्ट कर सकती थी, बट ये वॉइड कंसिडर किया गया बिकॉज कहीं ना कहीं ये पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट था. तो आज के टाइम में दिस कस्टम इज़ अ वॉइड कस्टम, ठीक है, बिकॉज इट इज़ बींग अगेंस्ट द पब्लिक पॉलिसी. नाउ सेवेंथ कस्टम इज द कस्टम शुड नॉट बी अगेंस्ट एनी लॉ. लाइक गाइज, हम लोग हिंदू लॉ पढ़ रहे हैं, इट्स अ लॉ, तो पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट तो हो ही हो, इसके साथ साथ वो लॉ के अगेंस्ट भी नहीं होना चाहिए. अगर कोई भी कस्टम लॉ के अगेंस्ट जा रहा है तो वो वॉइड होगा. इफ अ कस्टम इज अगेंस्ट लॉ इट इज इनवैलिड, इट इज इनवैलिड. अ कस्टम अपोज टू सैक्रेड लॉ प्रिवेल्स बट नो कस्टम अपोज टू स्टेच्यूटरी लॉ कैन बी गिवन इफेक्ट. इसको अच्छे से देखिए, लाइक दो तरह के लॉज की बात कर रहे हैं यहाँ पे, सैक्रेड लॉज और स्टेच्यूटरी लॉज. स्टेच्यूटरी लॉज वो लॉज जो हमारे लेजिस्लेचर फॉर्मुलेट करता है, ठीक है, और सैक्रेड लॉज लाइक जो जनरल लॉज होते हैं हमारे रिचुअल्स वगैरह से रिलेटेड हो गए, ठीक है. तो अगर कोई कस्टम किसी सैक्रेड लॉ को अपोज कर रहा है तो वो प्रिवेल करेगा, ठीक है. ऐसा नहीं कि उसको इनवैलिड कंसिडर कर देंगे, बट अगर कोई कस्टम स्टेच्यूटरी लॉ को अपोज कर रहा है, ठीक है, उसके अगेंस्ट जा रहा है, तो वो इफेक्ट में नहीं रहेगा, वो इनवैलिड कंसिडर किया जाएगा. सो हियर लॉ, वी आर रेफरिंग द टर्म लॉ विद द स्टेच्यूटरी लॉ ओनली, राइट. सो दीज वर द सेवन रिक्वायरमेंट्स विच आर नीडेड फॉर अ कस्टम टू बी वैलिड, ठीक है. नाउ देर आर थ्री
काइंड्स ऑफ कस्टम, द वेरी फर्स्ट इज लोकल कस्टम. इट्स अ कस्टम विच प्रिवेल्स इन अ लोकेलिटी और इन अ जोग्राफिकल एरिया एंड इज बाइंडिंग ऑन ऑल द पर्सन इन द एरिया विद इन विच इट प्रिवेल्स. तो वो कस्टम जो एक पर्टिकुलर लोकेलिटी में प्रिवेल कर रहा है, एक लोकल एरिया में या जोग्राफिकल एरिया में प्रिवेल करता है, सस्टेन करता है, ठीक है, तो वो लोकल कस्टम कहलाता है. और वो कस्टम जितने भी लोग उस लोकेलिटी या जोग्राफिकल एरिया से बिलोंग करते हैं सबको उसे फॉलो करना है बिकॉज इट बाइंड्स एवरीबडी, ठीक है. सो दिस इज लोकल कस्टम. नाउ नेक्स्ट इज फैमिली कस्टम. इट्स अ कस्टम विच इज बाइंडिंग ओनली ऑन द मेम्बर्स ऑफ फैमिली. नाम से क्लियर हो रहा है कि वो कस्टम जो किसी एक पर्टिकुलर फैमिली में फॉलो किया जाता है और उसके सारे मेंबर्स उसके टूवर्ड्स बाइंडेड होते हैं, ठीक है. अ फैमिली कस्टम कैन बी मोर इजिली अबंडन देन अ लोकल कस्टम. अगर हम कंपेयर करें लोकल और फैमिली में, तो फैमिली कस्टम को हम इजिली अबंडन, उसको ख़त्म कर सकते हैं इन कंपेरिजन टू द लोकल कस्टम. इट्स ऑब्वियस, लाइक छोटी चीज़ को हम जल्दी से ख़त्म कर सकते हैं लाइक इन रिलेशन विद द बिग वन, राइट. नाउ थर्ड इज क्लास और कम्युनिटी कस्टम. इट डिपिक्ट्स द कस्टम ऑफ अ कास्ट और अ सेक्ट और ऑफ अ पर्टिकुलर प्रोफेशन और ऑक्यूपेशन. ये जो काइंड है ये उस तरह के कस्टम को डिपिक्ट कर रहा है जो किसी पर्टिकुलर कास्ट में या किसी पर्टिकुलर सेक्ट में या किसी पर्टिकुलर प्रोफेशन में प्रिवेल होते हैं, उस तरह के कस्टम क्लास या कम्युनिटी कस्टम कहलाते हैं. आई हैव रोट टू एग्जाम्पल्स इन द सेम. द वेरी फर्स्ट इज द कस्टम अमंग द जाट दैट वन कैन मैरी वंस ब्रदर्स विडो. इस ये कस्टम ऐसा है कि जो जाट जाट कम्युनिटी होती है, ठीक है, उन लोग क्या ये कस्टम प्रिवेल करते हैं कि अगर कोई दो भाई हैं एक घर के अंदर और एक इस भाई की शादी हुई, इसकी वाइफ थी, ठीक है, ये इसकी डेथ हो गई, लेकिन तो ये वाला जो भाई है ये इसकी विडो से मैरी कर सकता है, ठीक है, ये कस्टम जाट में प्रिवेल करता है. नाउ सेकेंड इज द कस्टम विच परमिट मैरिज विद सिस्टर्स डॉटर इन साउथ इंडिया. साउथ इंडिया में एक कस्टम है ये कि जो एक दो भाई बहन है, ठीक है, तो ये बहन, ये दिस इज ब्रदर दिस इज सिस्टर, सिस्टर की एक डॉटर है, ठीक है, तो देर इज अ कस्टम की दैट ब्रदर कैन मैरी हर सिस्टर्स डॉटर, मामा, ठीक है, दे कैन मैरी. सो दिस इज अ कस्टम विच प्रिवेल्स इन द साउथ इंडिया. तो दिस इज अ पर्टिकुलर कम्युनिटी और क्लास कस्टम, ठीक है. तो दिस इज वी आर डन विद द कस्टम. वी हैव अंडरस्टूड वॉट इज कस्टम, वॉट इज यूजेज, एंड वी डिस्कस द रिक्वायरमेंट्स फॉर अ वैलिड कस्टम, एंड देन देयर वर थ्री काइंड ऑफ कस्टम, ठीक है. सो दिस वॉज इट फॉर दिस वीडियो, एंड इन द नेक्स्ट वीडियो आई विल बी बैक विद द मॉडर्न सोर्सेज इन विच वील डिस्कस कम्प्लीट मॉडर्न सोर्सेज. हम लोग खत्म कर देंगे सोर्सेज पूरे पोर्शन को, ठीक है. उसके बाद वील बी बैक विद द स्कूल्स ऑफ हिंदू लॉ, ठीक है. सो फॉर ऑल सच मोर वीडियोज ऑफ लॉ रिलेटिंग लीगल हिस्ट्री हिंदू लॉ टॉट, be connected, be tuned with the channel, do subscribe the channel, ठीक है, and do also click on the bell icon so that you can receive the latest notification. जो भी video आएगा आपको सबसे पहले पता चल जाएगा, ठीक है. video पसंद आया हो तो do click on the thumbs up button guys, and do share the video with your friends, with your colleagues, ठीक है. so take care, bye bye, see you soon in the next video.